एक विशाल गहरे नीले आसमान में अनगिनत तारे चमकते थे। उन्हीं तारों के बीच एक छोटा सा प्यारा तारा रहता था, जिसका नाम था चिंटू स्टार। चिंटू बाकी तारों से थोड़ा अलग था। जहां दूसरे तारे झुंड में चमकते थे, वहीं चिंटू अक्सर अकेला रहता था। हर रात जब पूरा आसमान जगमगाता, चिंटू चुपचाप नीचे धरती की ओर देखता और सोचता, सबके पास कोई ना कोई है, लेकिन मेरा कोई दोस्त क्यों नहीं। धीरे धीरे वह उदास रहने लगा। उसकी चमक भी पहले जैसी तेज नहीं रही। एक रात हल्की हल्की ठंडी हवा चल रही थी। तभी आसमान में एक बड़ा, नरम और सफेद बादल धीरे धीरे तैरता हुआ आया। उसका नाम था मोटू बादल। वह बहुत शांत और खुशमिजाज लग रहा था। चिंटू ने उसे देखा और पहली बार उसके दिल में उम्मीद जगी। थोड़ी हिम्मत करके उसने पुकारा, हेलो बादल जी, क्या आप मुझसे दोस्ती करोगे? मोटू बादल रुका, मुस्कुराया और बोला, क्यों नहीं, मैं भी तो अकेला ही घूमता रहता हूँ। बस वहीं से उनकी प्यारी दोस्ती की शुरुआत हो गई। अब हर रात चिंटू और मोटू साथ समय बिताने लगे। मोटू बादल कभी हाथी बन जाता, कभी खरगोश, तो कभी पहाड़ जैसा बड़ा रूप ले लेता। चिंटू हंस हंस कर चमक उठता। कभी चिंटू अपनी रोशनी से बादल को चमका देता, जिससे वह सुनहरा और जादुई दिखने लगता। दोनों मिलकर आसमान को और भी खूबसूरत बना देते। दूसरे तारे भी उनकी दोस्ती को देखकर खुश होते। चिंटू अब पहले जैसा उदास नहीं था। उसकी चमक फिर से लौट आई थी। लेकिन एक दिन आसमान का मौसम अचानक बदल गया। तेज हवाएं चलने लगीं, काले बादल छा गए और बिजली कड़कने लगी। मोटू बादल घबराने लगा। हवा उसे तेजी से दूर ले जाने लगी। चिंटू डर गया और जोर से चिल्लाया, मोटू मत जाओ, मैं फिर से अकेला हो जाऊंगा। मोटू ने खुद को रोकने की कोशिश की, लेकिन तूफान बहुत तेज था। दूर जाते जाते उसने कहा, डरो मत चिंटू, मैं वापस जरूर आऊंगा। और फिर वह गायब हो गया। तूफान के बाद आसमान शांत हो गया, लेकिन चिंटू का दिल खाली हो गया। अब वह फिर से अकेला था। हर रात वह उसी जगह देखता जहां मोटू बादल हुआ करता था, लेकिन वहां सिर्फ खाली आसमान था। धीरे धीरे उसकी चमक कम होने लगी। अब वह पहले जैसा चमकीला नहीं रहा। उसने उम्मीद लगभग छोड़ दी थी। एक रात अचानक आसमान में हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हुई। ठंडी हवा चली और बिजली धीरे से चमकी। चिंटू ने ऊपर देखा और उसकी आंखें चमक उठीं। वह मोटू बादल था। मोटू वापस आ गया था, पहले से भी बड़ा और प्यारा। चिंटू खुशी से झूम उठा, मोटू तुम सच में वापस आ गए। मोटू मुस्कुराया और बोला, मैं अपने सबसे अच्छे दोस्त को कैसे छोड़ सकता हूँ। चिंटू की चमक पहले से भी ज्यादा तेज हो गई। अब वह सिर्फ एक तारा नहीं, बल्कि खुशी से चमकता सितारा था। दोनों ने एक दूसरे से वादा किया, चाहे कुछ भी हो जाए, हम हमेशा दोस्त रहेंगे। अब जब भी आसमान में तूफान आता, मोटू बादल चिंटू के पास रहता और कहता, डरने की जरूरत नहीं है, सच्ची दोस्ती कभी दूर नहीं होती। चिंटू भी अब समझ गया था कि सच्चे दोस्त कभी हमेशा के लिए दूर नहीं जाते। सच्ची दोस्ती समय, दूरी और मुश्किलों से भी मजबूत होती है।